class 5th. I'm your Pritha ma'am, your class teacher and English teacher. How are you all? I hope you all are very fine. Okay. तो हम लोगों ने the chapter 4, the बापू the father of the nation का word meaning कर लिया, focus words कर लिया. तो आज हम क्या करेंगे, आज हम book exercise करेंगे और उसके बाद हम लोग अपने exercise books निकालेंगे और दो question answers दिखेंगे. So आपको क्या क्या निकालना है, book निकालना है, एक्सरसाइज बुक निकालने हैं एंड पेन निकालने हैं. सो टेक आउट योर एक्सेसरीज. ओके, टेक आउट योर बुक, ओपन चैप्टर 4, बापू द फादर ऑफ द नेशन. कम टू द एक्सरसाइज. ओके, सो फर्स्ट विल डू दिस ऑन बुक. ओके, सो स्टार्ट विद दिस. रीड द क्वेश्चंस गिवन बिलो एंड पुट अ टिक मार्क अगेंस्ट द करेक्ट आंसर. नंबर 1, वेयर वॉज मोहन बॉर्न. मोहन का जन्म कहाँ हुआ था, कहाँ हुआ था, पोरबंदर में या राजकोट में? पोरबंदर में. तो हम यहाँ पे एक टिक देंगे. ठीक है. नाउ द नेक्स्ट, व्हेन डिड मोहन डिसाइड दैट ही वुड ऑलवेज लव एंड लुक आफ्टर हिज पेरेंट्स. मोहन ने कब डिसाइड किया था कि वो हमेशा अपने पेरेंट्स का, पेरेंट्स को प्यार करेंगे और पेरेंट्स का ख्याल रखेंगे? कब डिसाइड किया था? नंबर 1, आफ्टर हियरिंग द स्टोरी ऑफ श्रवणा. बी, व्हेन ही लर्नड अबाउट हरिश्चंद्र. कब डिसाइड किया था, श्रवणा की स्टोरी सुनने के बाद या जब उन्होंने हरिश्चंद्र के बारे में उनको पता चला तब, जानने के बाद, श्रवणा की स्टोरी जानने के बाद, तो सुनने के बाद. तो यहाँ पे हम एक टिक देंगे, आफ्टर हियरिंग द स्टोरी ऑफ श्रवणा. नंबर 3, व्हाट डिड मोहन डू एज सून एज द स्कूल बेल रैंग. मोहन क्या करते थे जैसे ही स्कूल का बेल बजते थे, मोहन क्या करते थे? चैटेड विद फ्रेंड्स और वेंट होम. दोस्तों के साथ बातें करते थे या घर जाते थे सीधा? घर जाते थे. तो विल पुट टिक मार्क here. Number 4, what did Mohan's teacher do after the inspector of schools left? Mohan ka teacher, Mohan ke jo teacher the, unhone kya kiya tha jaise hi inspector chale gaye the school se? Number A, scolded Mohan for not cheating, or B, told Mohan he had done the right thing. Mohan ko daanta tha cheating nahi karne ke liye, ya fir Mohan ko ye bol ke अप्रिशिएट किया था कि नहीं तुमने जो किया वो बहुत अच्छा किया. मोहन को डांटा था कि उन्होंने चीटिंग नहीं की थी इस वजह से. तो विल टिक हियर. ओके, नाउ डू दिस. आफ्टर दैट टेक आउट योर कॉपीज, विल स्टार्ट राइटिंग क्वेश्चन आंसर. टेक आउट योर कॉपीज एंड पेन्स. Okay, so write chapter 4, Bapu the father of the nation. Give date, day, and give classwork. Now we'll start writing. Write answer. This following questions. Right. Okay. Write the first question. Question number 1. He Rama. Exclamatory sign. Number A, who
had told the speaker to take the name of God. First question, now give B. When did Gandhiji say these words? ठीक है, ओके, नाउ विल स्टार्ट विद द आंसर. गिव योर आंसर, राइट. हे रामा, नाउ गिव योर ए. रंभा, रंभा कॉमा हुशी द कुक, द कुक टोल्ड द स्पीकर टू take the name of God. Write it down. Rambha the cook told the speaker to take the name of God. Now number B. When Gandhiji ne kab bola tha ye line? When Gandhiji died, his last words were this, Hey Rama. So when Gandhiji died, he said this words. When Gandhiji died, he said this words. Write it down. Now write question number two. So write, I told you to copy from your neighbor, comma, inverted comma close, he said angrily, full stop, again inverted comma, could not
could not you even do that correctly? Correctly. Interrogative sign, inverted comma, close. Again, everyone loved. Take care. Write it down first. I told you to copy from your neighbor, he said angrily. Couldn't you even do that correctly? Everyone loved. मैंने तुम्हें बोला कि तुम अपने नेबर जो बैठे हैं पास में जो बैठे हैं उनसे कॉपी कर लो. उन्होंने गुस्से में कहा. तुम वो भी प्रॉपरली नहीं कर सकते, करेक्टली नहीं कर सकते. और जैसे ही उन्होंने ये बोला तो सारे हंसने लगे. अब द क्वेश्चन, गिव ए हु इज द स्पीकर एंड हु is he talking to? Number B, what was the listener supposed to copy from his neighbor? Fine enough. Write the question first. Now we'll start with the answer. Answer. First, write this down statement. I told you to copy from your neighbor, he said. He said angrily. Could not you even do that correctly? Everyone loved. Now give answer number A. Write it down first. Write the teacher is the speaker of this given statement. The teacher is the speaker of this given statement.
ये स्टेटमेंट किसने बोला था? टीचर ने बोला था. अब हु इज़ ही टॉकिंग टू, उन्होंने किसको बोला था? क्या करना है? पहले हमें पैरा करना है. पैरा कैसे करना है? नेक्स्ट सेंटेंस में, नेक्स्ट लाइन में आके हमें थोड़ा सा जगह ऐसे छोड़ना है और यहाँ से स्टार्ट करना है. द स्पीकर इज टॉकिंग टू, किससे बात कर रहे थे? मोहन से. तो हमें उनका पूरा नाम ही लिखना है, मोहनदास करम चांद गांधी. ठीक है. नाउ गिव क्वेश्चन नंबर, आंसर नंबर बी. राइट, क्या बोला था? व्हाट वाज द लिसनर सपोज टू कॉपी फ्रॉम हिज नेबर? लिसनर को क्या कॉपी करना था? जो एक फिफ्थ इंग्लिश वर्ड उनको नहीं आ रहा था, केटल, वो वाला वर्ड. तो यहाँ पे लिखेंगे द लिसनर सपोज्ड टू, सपोज्ड टू कॉपी द फिफ्थ इंग्लिश वर्ड केटल, फॉर्म हिज नेबर. राइट, द लिसनर सपोज टू कॉपी द फिफ्थ इंग्लिश वर्ड केटल फ्रॉम हिज नेबर, विच, यहाँ पे कॉमा, विच द इंस्पेक्टर द इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर had given the class to write. Fine enough. So the first question, ek baar hum read karte hai. Question number one. Hey Rama, who had told the speaker to take the name of God? When did Gandhiji say this word? Hey Rama, जो word था वो जो मतलब राम जी को बुलाने वाला जो मंत्र था वो किसने बोला था लेने के लिए स्पीकर को? रंभा द कोक टोल्ड द स्पीकर टू टेक द नेम ऑफ गॉड. When did Gandhiji say this word? गांधी जी ने कब बोला था ये words? When Gandhiji died, he said these words. Question number two, I told you to copy from your neighbor, he said angrily. Couldn't you even do that correctly? Everyone laughed. Who is the speaker and who is he talking to? ये जो लाइन था गुस्से में जो बोला था कि तुम्हें मैंने बोला कि तुम नेबर से कॉपी करो, बट तुमने वो भी ठीक से नहीं किया. गुस्से में जो ये चीज़ बोला और सबने हंस दिया, वो लाइन किसने किसको बोला था? The teacher is the speaker of this given statement. The speaker is talking to Mohandas Karamchand Gandhi. What was the listener supposed to copy from his neighbor? क्या copy करना था listener को? The listener supposed to copy the fifth English word kettle from his neighbor, which the inspector had given the class to write.
जो फिफ्थ इंग्लिश वर्ड केटल था जो इंस्पेक्टर ने लिखने दिया था लिसनर को, वो कॉपी करने के लिए बोला गया था अपने नेबर्स से, ठीक है। सो फॉर दिस इज ऑल फॉर टुडे, आज के लिए आपका इतना ही रहेगा। आपको पहले वो बुक में वो जो एक्सरसाइज था वो करना है, उसके बाद ये दो क्वेश्चन अपने कॉपी में लिखना है, लिख के बुक का उस पेज का एक फ़ोटो खींचना है जहाँ पे आपने वो वाला टिक मार्क्स वाला एक्सरसाइज हम लोगों ने किया वो वाला फ़ोटो खींचना है, और ये क्वेश्चन आंसर्स का फ़ोटो खींचना है, और यू विल हैव टू सेंड इट टू मी थ्रू व्हाट्सएप। ओके, टिल देन थैंक यू क्लास, हैव अ गुड डे, टेक केयर।